अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, अगर आपको स्नैक वीडियो के मुतालिक किसी भी प्रॉब्लम का सामना है तो आप सेटिंग पे आए। कॉर्नर पे आपको दरमियान वाला आइकन जो है वो सेटिंग वाला शो हो रहा है, तो आप सेटिंग पे क्लिक कर दें। फ्रेंड्स, जैसे ही आपने सेटिंग पे क्लिक किया तो नीचे आपको हेल्प सेंटर का ऑप्शन नज़र आ रहा है, तो आप हेल्प सेंटर पे क्लिक कर दें। जैसे आप हेल्प सेंटर पे क्लिक करेंगे तो आपको सेकंड ऑप्शन विथड्रॉल का नज़र आ रहा है, इस पे क्लिक करें। फ्रेंड, जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे तो नीचे आपको मुख्तलिफ ऑप्शन शो हो रहे हैं, तो आप लास्ट वाला ऑप्शन देखें, वेयर द एक्चुअल रिसीव्ड अमाउंट इज़ लेस दैन द कैश विथड्रॉल अमाउंट, कि हमारी जो एक्चुअल अमाउंट है जो हमारे अकाउंट में ट्रांसफ़र हुई है वो कम है, लेकिन जो विथड्रॉल अमाउंट हमारी ऐप में शो हो रही है वो ज़्यादा है। तो इसकी क्या रीज़न है? हम इस पर क्लिक करते हैं तो हमें स्नैक वीडियो ने खुद ही बता दिया है कि इसकी क्या वजह हो सकती है। तो अकॉर्डिंग टू एप्लीकेबल टैक्स लॉज एंड रेगुलेशन द थर्ड पेमेंट प्लेटफॉर्म विल विदहोल्ड द यूज़र टैक्स और फ़ी। तो यहाँ पे हमारी जो कटौती है वो टैक्स और फ़ी की फॉर्म में जो हमारी है वो चली जाती है, इसलिए हमारी जो एक्चुअल अमाउंट है जो हमारे अकाउंट में ट्रांसफ़र हो रही है वो कम होती है, लेकिन जो विथड्रॉल अमाउंट हमारी ऐप में शो हो रही है वो ज़्यादा होती है। तो उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी।